हेलो दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं आपको पतंजलि के कायाकल्प तेल के बारे में बताने वाला हूं। दोस्तों, यह एक बहुत अच्छा तेल है दोस्तों, जो कि एक आयुर्वेदिक तेल है, जो कि खुजली, दाद, खाज खुजली दाद में होता है के लिए दोस्तों यह है। दोस्तों, इसको लगाने से एक जुम्मा हो गया, जितने भी स्किन डिजीज है यानी त्वचा संबंधित रोग हैं दोस्तों, उन सभी पे ये इस्तेमाल होता है। दोस्तों, अगर ये लगाते हैं तो ये आपका खुजली, जितना भी स्किन डिजीज है दोस्तों, वो सब ठीक करता है। दोस्तों, यह बहुत ही अच्छा असरदार दवाई है दोस्तों, जो कि पतंजलि का है। दोस्तों, पतंजलि आप जानते हैं, ये रामदेव बाबा का कंपनी है, और दोस्तों ये अच्छा भी कंपनी है। दोस्तों, आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और दोस्तों, यह मैं किसी के यूज़ करने पे ये कोई भी चीज़ का वीडियो बनाता हूँ दोस्तों, मैं वैसे नहीं बिना जाने तो नहीं बनाता दोस्तों, पर जो मैंने किसी को देखा है मेरे आसपास में ये यूज करते हैं कि ये पतंजलि का कायाकल्प तेल, तो दोस्तों उसको लगाने उन्होंने देखा तो उसको फ़ायदा हुआ दोस्तों, तब मैं ये वीडियो बनाया हूँ दोस्तों। अभी लगा के देखिए दोस्तों, यह भी अच्छा दवाई है दोस्तों, खुजली वगैरह के लिए। दोस्तों, इसको लगाने से उनको एक्जिमा था दोस्तों, तो वो लगाए थे, तो उनको असर हुआ दोस्तों। ये भी दवाई भी यूज कर सकते हैं दोस्तों। अदरवाइज दोस्तों, और ढेर सारी भी दवाई है, जो कि मैं उसका भी वीडियो आप इस चैनल पे लाता रहूँगा। धन्यवाद दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए।